प्रभारी और तहसीलदार साहब स्वयं आकर मौके का निरीक्षण कर रहे हैं। यहाँ दोनों तरफ वाहनों को रुकवा दिया गया है, किसी भी तरह की लापरवाही यहाँ नहीं बरती जाएगी। वाहन वालों से कह दिया है कि बिल्कुल जब तक जल स्तर पुलिया से नीचे नहीं होगा तब तक यहाँ से वाहन नहीं निकलेंगे। दोनों आप देख सकते हैं किस तरह शुमार पर है ये। पहली ही बार इसमें ये हालत हो गई है यहाँ पर। वाहनों की लंबी लाइनें लग चुकी हैं। राजस्थान टच करने वाला ये मुख्य मार्ग है। अक्सर इस मार्ग से कई बातें करते हैं। आज हमारे ग्राम गिरगिरी गांव में बरसात हुई। बरसात के दौरान नदी नाले ऊपर से आ गई।